हेलो फ्रेंड्स, क्या आपको या आपके डॉक्टर को पता भी है कि यूरिक एसिड या गाउट है क्या? अगर वो सही है तो आपका यूरिक एसिड लेवल नॉर्मल क्यों नहीं होता? शर्तिया वो भी आपको वही 80 साल पुरानी घिसी पीटी बुक की कोई लाइन सुना दे कि ब्लड में यूरिक एसिड की मात्रा बढ़ गई है और दालें खाना छोड़ दो, जो उसने रटी होगी। इससे उससे फर्क नहीं पड़ता कि वर्तमान रिसर्च यूरिक एसिड के बारे में क्या है। अब हम आपको पूरी डिटेल में बताते हैं कि गाउट या हाई यूरिक एसिड है क्या। गाउट एक ऐसी मेडिकल कंडीशन है जिसमें पेशेंट्स पहले गैस, फिर जॉइंट्स में पॉपअप साउंड या हैवीनेस, फिर सर दर्द, फिर शरीर के किसी एक जॉइंट में बहुत दर्द, सूजन और लास्ट में हल्के बुखार की शिकायत करता है। यहाँ पर जॉइंट पेन हमेशा किसी एक पार्ट में नहीं होता। जिस पार्ट में ज्यादा प्रेशर पड़ेगा वही दर्द होगा। नॉर्मली ये पैर के अंगूठे, घुटने, हिप जॉइंट या कमर में होता है। हालांकि हाई यूरिक एसिड वाले कई लोग गाउट की परेशानी की शिकायत नहीं करते हैं। गाउट या जॉइंट पेन आपके हेल्थी लाइफस्टाइल पे निर्भर करता है। अगर आप फिजिकली एक्टिव है तो आपको संभवतया गाउट नहीं होगा, पर लंबे समय तक हाई यूरिक एसिड से किडनी स्टोन की समस्या हो सकती है। पर यहाँ पर जीवनशैली में बदलाव के साथ हाई यूरिक एसिड को आसानी से कंट्रोल किया जा सकता है। अब आते हैं कारणों में। हमारे ब्लड में यूरिक एसिड की मात्रा बढ़ने से हमें गाउट या किडनी स्टोन हो सकता है। यूरिक एसिड शरीर में दो कारणों से आता है, शरीर द्वारा उत्पादित और भोजन से। आमतौर पर यूरिक एसिड यूरिन के साथ ही शरीर से बाहर हो जाता है, पर इसके लिए आपको पर्याप्त मात्रा में पानी पीना होगा, जो 3 से 4 लीटर पर डे होता है। अगर आप पर्याप्त मात्रा में पानी नहीं पीते तो किडनी अपना ब्लड क्लीन करने का कार्य ठीक से नहीं कर पाती और ब्लड में यूरिक एसिड बढ़ता रहता है। यूरिक एसिड बढ़ने के कुछ कारण इस प्रकार है: कब्ज या खराब डाइजेशन सिस्टम, शुगर फूड जैसे केक, चॉकलेट, भोजन जो गैस बनाते हैं, स्ट्रेस, एल्कोहल, ओवरवेट, इंजरी में यूरिक एसिड की मात्रा कम होते हुए भी गाउट की शिकायत देखने को मिलती है। पुअर लाइफस्टाइल या कोई शारीरिक एक्टिविटी नहीं। मीट या डेयरी प्रोडक्ट जैसे दूध, दही, बटर, क्योंकि डेयरी प्रोडक्ट में भी एनिमल फैट होता है। और सबसे लास्ट में बढ़ती उम्र। अब आपको गाउट से जल्दी आराम पाने के उपाय बताते हैं। गाउट में बिना नमक के नींबू पानी बहुत लाभ देता है। कम से कम धीरे धीरे 4 लीटर नींबू पानी पिएं, उसके बाद यूरिन में ही एक्स्ट्रा यूरिक एसिड निकल जाता है। 5 दिनों के लिए गैस बनाने वाली चीजें, शुगर, ऑयली चीजें खाना छोड़ दें, इससे यूरिक एसिड तुरंत नॉर्मल हो जाता है। 5 दिनों ले हल्की डाइट ले, जैसे जूस, फ्रूट, सलाद और चुकंदर यूरिक एसिड कंट्रोल करने के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। आशा है दी गई जानकारी आपको जरूर लाभ पहुँचाएगी।